हेलो जी प्यारे बच्चों, कैसे हो आप जी। आज हम फिर से आपके लिए लेकर आए हैं एक टॉय गन। देख सकते हो आप कितनी खूबसूरत है, और इसके साथ दो जो हैं वो गोलियां हैं, इसकी शर्ले जिसको कहते हैं, और काफ़ी खूबसूरत बनी है। अब इसे खोल के देखते हैं कि ये कैसी है, आपको दिखाते हैं और इसकी कीमत भी बताते हैं बाद में। लो जी प्यारे बच्चों, कैसे हो जी। देखो जी कैसी लगी आपको। ये देखें जी टॉय गन, और काफ़ी महंगी वाली लग रही है आपको। ऐसे लग रहा है कि नहीं लग रहा है? देख रहे हो जी आप। और ये है जी सिर्फ़ और सिर्फ 30 रुपये की। जी सिर्फ़ और सिर्फ 30 रुपये की। और इसके साथ है जी दो इसकी ये गोलियां या फिर शर्ले, ठीक है जी। अच्छा जी बच्चों, मैं आपको फिर से एक एहतियात बता दूं कि आपने अगर इसमें शरना डालना है तो फिर इसको किसी के मुंह की तरफ रख के नहीं चलाना, ठीक है। आपने ये देख है, वैसे ये आगे से इसकी जो नोक है ना वो काफ़ी नरम है, लेकिन फिर भी आपने इसको किसी के मुंह की तरफ रख के नहीं चलाना। और ये है सिर्फ़ और सिर्फ 30 रुपये की। ये आपको किसी भी बाज़ार से मिल जाएगी, जो कि 30 रुपये वाला बाज़ार हो या फिर 50 रुपये वाला हो या फिर 100 रुपये वाला हो, लेकिन ये आपको सिर्फ़ 30 रुपये वाले बाज़ार से ही मिलेगी। काफ़ी खूबसूरत बनी हुई है और मज़बूत भी है। पाकिस्तानी 30 रुपये में, ठीक है जी। देख सकते हो आप। ये देखो जी, मैं खड़का के इसके देख रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि आपको ये बहुत ही अच्छी लगी होगी। ये ली थी जी हमारे बेबी ने, छोटा बेबी है जी, हमारे पास ही बैठा हुआ है। उसने कहा था कि इसकी वीडियो बनाएं और इसके बारे में बताएं। ये है जी हमारा छोटा बेबी, और ये इसकी गन है जी। बेटा ये आपको गन अच्छी लगी? हाँ जी जी, इसको बहुत ही अच्छी लगी गन। ये देखे जी बेटा, ये आपने किसी के मुँह की तरफ रख के नहीं चलानी, ठीक है। अच्छा जी, मज़बूती के लिहाज से तो मैंने आपको बता दिया कि ये तकरीबन 30 रुपये में बिल्कुल ठीक है। दिखाओ बेटा अब। ये देखें जी, हमने इस गन में वो जो उसके साथ शरला या फिर गोली है वो डाल ली है। देखें जब हम चला गए हैं ये हल्का सा दबाया, और ये देखें कितनी रफ़्तार से ये अंदर से निकली, क्योंकि इसके अंदर लगा हुआ है स्प्रिंग। और ये आप देख सकते हैं इसके ऊपर नंबर भी बना है 11 और 12 के अराउंड 20, ठीक है जी। 1120 ये इसका नंबर लिखा है। दूसरी साइड पर देखते हैं जी, दूसरी साइड पर भी 1120 लिखा हुआ है। और इसकी गोली डालकर आपको बता दिया कि ये कैसी है। और इसके अंदर ये वो देखें जी, आपको स्प्रिंग नज़र आ रहा है, प्यारे बच्चों नज़र आ रहा है स्प्रिंग। ये स्प्रिंग की वजह से चलती है। ये इसका घोड़ा है, हल्का सा दबाने से ही ये चलता है। और ठीक है जी, 30 रुपये में बहुत अच्छी बना दी है उन्होंने। बच्चों को खुश करने के लिए ये काफ़ी है। लेकिन प्यारे बच्चों, एक मरतबा फिर मैं आपको बता दूं कि किसी के मुंह की तरफ रख कर इसे नहीं चलाना, ठीक है जी। आपने दीवार के साथ इसका निशाना लगाना है। और वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।